मैं कम इन सर। आ जाओ बेटा। सर, ये बॉबी क्लास में दूसरे जूते पहन के आया है। बॉबी शूज कहाँ है तेरे? सर वो मैं भूल गया, कल से मैं स्कूल के जूते पहन के आऊंगा। चल बेटा कोई बात नहीं, बैठ जा। ठीक है सर। सर, ऐसा थोड़ी होता है, स्कूल की रूल बुक में लिखा है दूसरे जूते अलाउ नहीं है। इसके जूते भी उतराओ और इसे बाहर खड़ा करो। हाँ सर, रूल इज रूल। बॉबी शूज उतार और क्लास के बाहर खड़े हो जा। एक मिनट सर, स्कूल की रूल बुक में तो ये भी लिखा है कि लड़कियों का मेकअप करना अलाउ नहीं है। इसका मेकअप उतराओ और इसको क्लास के बाहर करो। नहीं बॉबी, ऐसा नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? सर ऐसे कैसे हो सकता है? रूल्स इज रूल, रूल्स इज रूल सर, रूल्स इज रूल, रूल्स इज रूल। एक मिनट, जानवी खड़े हो, मुंह धो के आओ और बाहर खड़े हो जाओ। देख कर ये खेबड़ी।